आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल न्यूरोथेरेपी द्वैत में। आशा करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। आज हम आपको अपने एक न्यू पेशेंट से मिलाएंगे जिनका नाम चंद्रपाल सिंह है। तो थोड़ा सा आप बताइएगा अपने बारे में, आपका नाम क्या है, आपकी उम्र क्या है और आपको क्या तकलीफ थी, ये बताइए। और मेरी जो है डॉक्टर ने जो है डी सर्टिफिकेट बताई थी जी। और मैंने जो है मेरठ भी जो है इलाज कराया जो है, वहाँ से जो है कोई आराम नहीं हुआ, एलर्जी और ज़्यादा बढ़ गई थी मेरी। अच्छा। उसके बाद मैं जो है इधर ठाकुर द्वारे गया, वहाँ भी मैंने इलाज कराया जो है, वहाँ से भी कोई आराम मुझे नहीं हुआ। तो आपको बताया गया था कि आपकी डिस्क फटी हुई थी और आपने इलाज पहले मेरठ में करवाया जी। तो वहाँ पर जो आपने दवाई खाई है उससे आपको एलर्जी हो गई है। एलर्जी हो गई। ठीक है। और इससे पहले आपका मतलब कार्य क्या था, पहले आप काम क्या करते थे इससे पहले? मैं ड्राइविंग करता हूँ। ड्राइविंग करते थे। आप कुछ बता रहे थे कि आपको दर्द तो बहुत पहले से ही रहता था? जी पहले से ही रहता। कितना समय हो गया था आपके दर्द को? दर्द को लगभग जो है 3 साल। 3 साल हो गया था। और अभी इन कुछ महीनों में आपका दर्द काफी तेज हो गया है। 6 महीने में बहुत दर्द बढ़ चुका है। अच्छा, तो दर्द का क्या माप था कि कितने हद तक आप बर्दाश्त कर पाएंगे दर्द को? बर्दाश्त करने से भी ज्यादा पड़ गया था, बर्दाश्त नहीं हो पा रही। अच्छा। मैं किठौर जो है 4 महीने गाड़ी से लिट के जा रहा था और वहाँ से जो है दवाई ला। तो अभी जितनी भी दवाई करी है आपको उसमें कोई आराम नहीं मिला था? नहीं, कोई आराम नहीं। ठीक है। अभी जैसे आप हमारे पास आए, आपने हमसे अपना उपचार शुरू करवाया है, तो इसमें जो आपको 2-3 दिन का ट्रीटमेंट दिया गया है, तो आपको उसमें कितने अंतर दिखाई दिया है, थोड़ा सा इस बारे में बताएंगे। पहले से मुझे जो है पहले 20 था, अब 18 हो चुका है। तो पहले से आपको आराम दिखाई दिया है? जी हाँ, आराम है। तो किस किस चीज में आपको थोड़ा सा आराम पता चला, थोड़ा सा उस बारे में बताइए आप। पहले मुझसे उठा नहीं जाता था, अब मैं चल फिर भी जाऊँ जो है और अपना जो है थोड़ा बहुत घूम भी लेता हूँ। अच्छा, जो दर्द की मिकदार थी वो थोड़ी कम हुई है? वो पहले जो है 18 रहती। अच्छा, पहले 20 था, 18 है। थोड़ा सा आप चल के दिखाएंगे कि आपका चलने का कंडीशन क्या है, फिलहाल बताइए।